मेरे दिल नूं जची है जी। इस नगर दे विच जो भी घर गुरुद्वारा साहिब जे मिठा बनाया जाता, जिस दे विच मिठे दे विच कुछ भी ला लो, खीर चाहे प्रशाद आ, सब तो पहला जिहड़ा तुहानूं मिठा छकाया जाना। उस तो बाद दाल पानी जो भी लंगर दे विच बणिया, उस तो बाद जिहड़ा लंगर वरताया जाता जी। तो उस तो बाद जिहड़ा आ तुसीं देख रहे हो, ग्रंथी सिंह ने जिहड़ी अरदास बेनती करनी सरबत दे भले लई, नगर दे भले लई, ठीक है, घर बार दे भले लई। ते फिर जिहड़ी फतेह बुला के जिहड़ी ਸਿੰਘਾਂ ने सारिਆਂ ने इकट्ठे उठना। तो जे कोई पहला उठण की कोशिश करता तो इस पिंड वालों जिहड़ा 1000 रुपया बई जुर्माना लाया जाता।